शेयर कर। गाइस अभी ये देख सकते हैं फाइनली हम यहाँ पे हैं। मौसम अच्छा हो गया है, बारिश शुरू हो गई है। अभी तो हल्की है लेकिन पहले बहुत तेज थी बारिश। ये देखें अभी अभी पौधे भी हैं और पेड़ गार्डन वगैरह हर चीज़। अभी हम लाइव आए सखर में बैठे हैं। इधर सखर में बारिश होना शुरू है सुबह से, बंद नहीं हो रही। हम इंजॉय कर रहे हैं बारिश में बाहर, लेकिन नहीं जा पा रहे क्योंकि रोड रास्ते टूटे हुए हैं और बिजली तो यहाँ पे आती नहीं है। जब लाइट बारिश होती है तो लाइट चली जाती है। ये रोड सखर का। अभी हम बारिश थोड़ी रुके तो हम जाएंगे बाहर, कहीं दिखाएंगे आपको। लेकिन बारिश अभी हो रही है। अभी तो खैर हल्की हो गई है लेकिन तेज़ बारिश भी होगी। तेज़ बारिश भी इधर होती है। सुबह से तेज़ बारिश हो रही थी और अभी ये देखें सुबह से तेज़ बारिश हो रही थी, अभी हल्की हो गई है। हमने बहुत इंजॉय किया है बारिश में। धूप का गर्मी का जोर टूट गया है। इधर सब बैठे हैं अंदर और अभी हम जाएंगे बाहर, थोड़ा वेट करेंगे, आपको दिखाएंगे बारिश का मौसम जो में मौजूद हैं मेरे फैंस। तो आप उधर ज़रूर कमेंट करना कि आपके यहाँ बारिश हो रही है या नहीं। तो कमेंट लाजमी करना, सब्सक्राइब भी लाजमी कर देना, शेयर भी लाजमी कर देना। मिल